हेलो स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट न्यू टॉपिक आर्चेस। दैट इज कवर्ड फ्रॉम द सेक्शन सी, यूनिट नंबर 5। स्टूडेंट्स, इन दिस टॉपिक ओनली न्यूमेरिकल आस्क इन योर एमडीए एग्जाम्स। इफ थ्योरी पार्ट इज आस्क इन ओनली 5 मार्क्स, दैट विल बी कम फ्रॉम दैट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द आर्चेस टू, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन 2 हिंज आर्च एंड 3 हिंज आर्च, राइट? एंड वेयर वी यूज द आर्चेस, सो दैट क्वेश्चन विल बी आस्क इन 5 मार्क्स। सो लेट्स स्टार्ट विद द आर्चेस। Student, arch is a typical curve, right? What is the arch? Arch is typical curve structural member spanning and opening and serving as support, right? As for the wall or other wing above opening. Here you can see this is the arch. Here we end is supporting with the hinge, and this part is the opening part of arch. This part is supporting part. After above to this part, it will be also a masonry part, or right, also a concrete part and whatever, right? But this part is the arch shape. It's called arch. You can say arch curve part, right? So that part is called arch, which is ending supporting with the different type of end support, right? So here we see the one type of arch, 3-hinge arch. So why it is called 3-hinge? Because here is we see the 3-hinge, right? 1 hinge. And this is the second hinge, and this is the third hinge. This hinge is called this hinge is end hinge. This hinge, that part is called crown, right? That hinge part is supporting, and it's called abutment, or also you can springing home hinge, right? That part is also called abutment, right? Students, as we know, at a hinge end, here we two forces will be act. What is the horizontal? First is the horizontal and second is the vertical. First is the horizontal and second is the vertical. And same here, two forces act, horizontal and vertical. In the center hinge, and here is the this hinge is the internal hinge. So this hinge work as a relief force. So that's why if we put this hinge at center, so our structure make it determinate due to the relief the force due to the internal hinge, this internal hinge, right? So this structure is called internal hinge, right? So if we see the part of arch, so you can say abutment, crown, okay, and this is spindles, and this is the span of arch, and this is the edge is the rise of arch. So that is the component of the arch, and that will it will be in its same components in a 2-hinge and also is a 3-hinge. So that is the high matlab, this is the height to the end, that is called rise. So students, the H is the rise and L is the span, right? So the three, here we see the 3-hinge arch is stable and determinate, right? So students, if we find the determinancy of this arch, that is the determinate structure, because in that structure is easily analysis by the pre equilibrium equation, right?
which three equilibrium equation is summation of vertical force is equal to zero, summation of horizontal force is equal to zero, and summation of moment equal to zero. Right. So using the three equation of equilibrium, we easily solve. We easily analysis of this structures, fringe structure. Right. So this structure is stable and determinate. Right. कैसे निकालोगे आप ये indeterminacy? That is ds. ds equal to re minus 3. तो re क्या आपका यहाँ पे external force. Right. re क्या आपका यहाँ पे external force. And one is the here living forces. So due to this living forces, our indeterminacy is zero, right? So four minus three minus one, so that is equal to zero. Now we see that two hinge arch, student, as we know, as per you, as a name of structure, two hinge. So here we see that two hinge only, not a three hinge. So here we see that two hinge at the end. One end is hinge, and secondly, this end is hinge. So this type of structure is called. This type of structure is called two hinge arch. Student, आपको shape के बारे में बता देता हूँ. कुछ students को confusion होगा कि sir इसकी shape क्या रहेगी? Parabolic रहेगी या semicircular रहेगी? स्टूडेंट्स आपकी शेप आपकी या टू हिंज आर्च हो या थ्री हिंज आर्च हो उसमें आपकी शेप आपकी पैराबोलिक भी रह सकती है आर्च की और सर्कुलर सेमी सर्कुलर भी रह सकती है आर्च की शेप राइट. तो शेप इसमें भी आपकी सेमी सर्कुलर भी रह सकती है और पैराबोलिक भी रह सकती है राइट. आपके कंपोनेंट के बारे में पढ़े तो सेम कंपोनेंट होंगे. स्पेंडर पार्ट रहेगा, एबिटमेंट रहेगा, स्पेन रहेगा और राइज रहेगा राइट. That is a part of the arch. If we see about the two hinge arch is stable and that is indeterminate to the first degree. ये आपकी क्या रहती है? Indeterminate structure है. That indeterminacy कितनी होती है? That is the one, right? तो students इस structure को हम easily अपनी equilibrium equation से उनसे solve नहीं कर पाएंगे because ये क्या है आपकी indeterminate beam है या you can say indeterminate structure है. तो ये आपकी इंडिटरमिनेंसी देखें तो इसकी वन है. तो इंडिटरमिनेंसी वन है तो इसके लिए हमें सोल्व करने के लिए आपको वन कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन नेसेसरी होगी राइट. तो वन कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन ड्राइव बाय द स्ट्रेन एनर्जी मेथड राइट और अदर मेथड्स. तो हियर वी ड्राइव द वन कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन बाय द स्ट्रेन एनर्जी मेथड राइट. You can see here, third type of arch is fixed arch. Fixed arch. Here the both end are fixed. You can say this arch is fixed arch. So in the fixed arch, the both end are fixed. And हमें पता है कि जो fixed arch fixed end होता है तो उसमें three force act कर रहे होते हैं. One is the horizontal force, second is the vertical force, और third is the moment. तो ये आपके three force है. हाँ इस एंड पे भी थ्री फोर सेक्ट कर रहे होंगे राइट. ये फिक्स आर्च है, ये टू फिक्स टू हिंज नहीं बोलेंगे इसको, फिक्स आर्च बोलेंगे, दैट इज रॉन्ग राइट. तो ये भी बीम आपकी स्टेबल रहती है और दिस बीम इज आल्सो इंडिटरमिनेट एंड दैट इंडिटरमिनेंसी इज थ्री थर्ड डिग्री राइट. तो यदि आपको इसकी इंडिटरमिनेंसी देखोगे तो ये आपकी थ्री डिग्री रहेगी राइट. Here we see the important point. As compared to the determinate structure and indeterminate structure is cheaper and more stable and desirable. Right. So students, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि जो भी indeterminate structure रहेंगे that is a more stable and desirable and cheaper. Right. So if we compare with between to the three hinge arch and two hinge arch. So here most economically is the two hinge arch and also stability part is more stable कौन सा होगा? Two hinge as compared to the three hinge. So two hinge आपका more stable होगा
और डिजायरेबल भी कौन सा रहेगा, 2 इंच। तो बेटर स्ट्रक्चर हम देखेंगे तो जो भी इंडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर दैट विल बी द बेटर, राइट। तो द इंडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर आर डिफिकल्ट टू द एनालिसिस, बट क्या है यहाँ पे डिफिकल्टी क्या है कि जो हमारा डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है उसको इजिली एनालिसिस कर पाएंगे, बट इंडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है उसको इजिली एनालिसिस नहीं कर सकते, राइट। उसके लिए हमें नंबर ऑफ कंपेटिबिलिटी इक्वेशन चाहिए, और नंबर ऑफ कंपेटिबिलिटी इक्वेशन वो डिपेंड करेगी आपकी कितनी इनडिटरमिनेंसी है, राइट। तो हियर यू सी कंपैरिजन, बिटवीन अर्थ एंड बीम। देखिए स्टूडेंट्स, मैं यहाँ पे यदि कोई कंपैरिजन करता हूँ अर्थ और बीम के बीच में, तो आपकी अर्थ और बीम यदि लगाएं तो इसमें अर्थ में मैंने बाय द डेरिवेशन वी आर एनालिसिस हियर वी फाइंड द एनी सेक्शन मोमेंट एट एनी सेक्शन एक्स एक्स, तो दैट इज द मोमेंट। तो हियर वी वन फोर्स आल्सो एक्ट, दैट इज द एच बाय वाई, एच इनटू वाई, सो दैट फोर्स इज माइनस फ्रॉम दिस, राइट। एंड इन दिस बीम बीम स्ट्रक्चर हियर ओनली दिस फोर्स विल बी एक्ट, राइट। तो यहाँ पे हम एम एक्स की वैल्यू देखते हैं किसी भी सेक्शन पे, और आर्च के केस में एम एक्स की वैल्यू देखते हैं, तो सम वन इज मोर नेगेटिव पार्ट एंड हियर इज द लेस नेगेटिव पार्ट। तो इस केस को देखते हुए, हम बेंडिंग मोमेंट को देखते हुए क्या करते हैं कि थिकनेस डिजाइन करते हैं, या हम बीम को डिजाइन करते हैं, आर्च को डिजाइन करते हैं, तो बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे कम आ रहा है। कम क्यों आ रहा है, यदि हम थिकनेस डिजाइन करेंगे तो हम इसकी जो आर्च की थिकनेस है वो कम रहेगी ड्यू टू दिस पार्ट माइनस एच बाई वाई, एंड इसमें क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। तो आपका ये आपका इकोनॉमिकल पड़ गया, ये आपका कॉस्टली पड़ गया, राइट, ड्यू टू दिस मोमेंट। जो यहाँ पे ये मोमेंट यहाँ पे हमने माइनस कर दिया, एच वाई का मोमेंट आएगा यहाँ पे, सो दैट विल बी माइनस। यू कैन सी हियर आर्च आर्च मोमेंट इक्वल टू बीम मोमेंट माइनस एच वाई, बीम मोमेंट माइनस एच मोमेंट, ठीक है। तो ये आर्च का मोमेंट आपको मैंने इक्वल रखा। फॉर ए लार्ज स्पैन सिंगल स्टोरी बिल्डिंग आर्च स्ट्रक्चर चीपर देन द बीम स्ट्रक्चर बिकॉज आर्च मोमेंट इक्वल टू बीम मोमेंट माइनस एच मोमेंट। एच मोमेंट कौन सा हो गया, एच इंटू वाई, दैट इज द मोमेंट दैट इज विल गो होगी। तो यदि आप लॉन्ग स्ट्रक्चर लॉन्ग लार्ज स्पैन स्ट्रक्चर यूज कर रहे हो, राइट, तो आपका आर्च बीम आर्च जो स्ट्रक्चर आर्च टाइप ऑफ स्ट्रक्चर है वो आपका स्टेबल रहेगा एज कम्पेयर टू द बीम। तो स्टूडेंट्स देखिए, आप कोई भी हमारा वैली होता है, ठीक है, सेटल पार्ट होता है इन हिली एरियाज, सो हियर वी यूज द आर्च टाइप ऑफ ब्रिज। तो लॉन्ग स्पैन को पासिंग के लिए हम आर्च टाइप ब्रिज यूज करते हैं, दैट इज स्टेबल एंड ऑल्सो इकोनॉमिकल, राइट। इफ स्पैन इन ए स्मॉल देन द बीम स्ट्रक्चर इट इज प्रिफर्ड बिकॉज इट इज गिवन बेटर एस्थेटिक लुक, एस्थेटिक लुक, राइट। यदि हमारा कोई स्ट्रक्चर बनाना है दैट दैट यूजिंग विद स्मॉल स्मॉल स्पैन, तो वी यूज बीम स्ट्रक्चर, राइट। और मल्टी स्टोरी बिल्डिंग और स्मॉल और लार्ज स्पैन बोथ बीम स्ट्रक्चर इज यूज ड्यू टू द फंक्शनल रीजन, राइट। तो हम यदि बीम को स्ट्रक्चर्स है तो उसमें तो बीम का यूज करेंगे, क्योंकि ये फंक्शनल रीजन होता है कि हमें बीम ही डालनी है, और जो भी स्पेसिंग पार्ट जैसा भी है उसके लिए हम बीम ही यूज करते हैं, राइट। सो दैट इज द वी सी अबाउट द बीम्स एंड देयर एडवांटेज, हियर वी सी द आर्चेज एंड देयर एडवांटेज। तो इफ वी हियर सी डिफाइन द आर्च एंड टाइप ऑफ आर्च, 2 इंच आर, 3 इंच आर एंड फिक्स आर्च, राइट, विच वन इज बेटर, एंड वी हियर वी सी द ऑल्सो डिफरेंस बिटवीन टू आर बिटवीन द आर्च एंड हियर वी यूज इन वेयर द लार्ज स्पैन इज गोइंग ऑन, सो वी यूज द आर्च फॉर मोस्ट एस्थेटिकल पर्पज, मोस्ट फॉर इकोनॉमिकल पर्पज वी यूज द आर्च फॉर लार्ज स्पैन, राइट। Here we see next part is analysis of 3 inch arches. In case of arches, due to the vertical loading, following 3 type of the internal reactions are developed: bending moment, radial shear, you can say shear force, right, and normal thrust, that is the axial compressive force.
Here, as in case of the beam subjected to vertical load, normal thrust is zero, right? यदि आप बीम के केस में देखोगे, उसको कट करोगे सेक्शन को, तो वहाँ पे जो नॉर्मल थ्रस्ट है, दैट विल बी जीरो, ओनली रेडियल शियर या शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट विल बी एक्ट, इज द नॉर्मल थ्रस्ट आल्सो बी एक्ट, राइट। सो हम किसी एग्जांपल के थ्रू एनालिसिस करते हैं ये चीजें। ये हमारी आर्च है, 3 इंच आर्च है, हियर बी एक्टिंग लोड इज यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, राइट। हियर बी फाइंड द मोमेंट एट सेक्शन एक्स एक्स, राइट। यहाँ पे हमें मोमेंट फाइंड आउट करना है, दैट्स दैट ए राइज ऑफ हाइट ऑफ वाई एंड स्पेन दिस वन। ये हमारा क्राउन की हाइट कितनी है, एच, राइट। क्राउन की हाइट कितनी है, एच, और हमारा जो स्पेन है आर्च का वो कितना, एल, ठीक है। तो अभी हम इसको लेफ्ट क्रॉस सेक्शन को एनालिसिस कर लेंगे आर्च के, तो ये तो हमारा सेम है ही, तो हम इसके थ्रू हम इस सेक्शन को एनालिसिस कर लेंगे लेफ्ट पार्ट के थ्रू। तो वी एनालिसिस लेफ्ट पार्ट, तो हियर वी कट द आर्च, राइट। मैंने एक्स जो भी एक्स डिस्टेंस से कट कर दिया आर्च को, तो हियर वी सी थ्री फोर्सेस विल बी एक्ट, दैट इज द फोर्स, वर्टिकल फोर्स, नॉर्मल थ्रस्ट एंड हॉरिजॉन्टल फोर्स, राइट। तो ये हमारे फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं, ये मैंने आपको शियर फोर्स की डायरेक्शन दिखाई है, जो शियर फोर्स एक्ट कर रहा है, ये वर्टिकल फोर्स है, नॉर्मल थ्रस्ट लग रहा है उस पे, राइट, एंड हॉरिजॉन्टल भी फोर्स लग रहे हैं, राइट। ये यू सी हियर द एट द एंड हॉरिजॉन्टल फोर्स एंड रिएक्शन, वर्टिकल रिएक्शन विल बी एक्ट, राइट। वी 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 क्या है, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है वी, सॉरी वी जो भी है आपका वी वाई, दैट इज द नेट वर्टिकल फोर्स एट एक्स एक्स, वी एक्स क्या है, नेट वर्टिकल फोर्स एट एक्स एक्स, एंड एच एच एक्स क्या है, हॉरिजॉन्टल, नेट हॉरिजॉन्टल फोर्स एट एक्स एक्स, एक्स एच क्या है, शियर फोर्स एट एक्स एक्स, ठीक है आपका शियर फोर्स एट एक्स एक्स, एन एक्स क्या है, नॉर्मल थ्रस्ट एट एक्स एक्स, एंड एम एक्स क्या है, बेंडिंग मोमेंट एट एक्स एक्स, राइट। सो टू फाइंड द एच एक्स, so we taking the equilibrium equation, summation of all horizontal forces equal to zero, so here we put the condition, summation of all horizontal forces equal to zero, so yahan pe fx equal to zero, so here the horizontal force kon kon se yahan pe ek aapka ha lag raha hai yahan pe aur ek aapka lag raha hai hx, yahi horizontal force hai, iske alawa aur koi force nahi hai, right, so we put the horizontal force equal to zero, here h equal to hx, right, to find the v vx, write the fy equal to 0, so all vertical forces equal to 0, so we can say here is this one is the ra or v vx, so vx aapka kitna ho gaya aapka yahan pe ra ke equal, or you can say v va, va bhi bol sakte hain, maine yahan pe va liya to va le lijiye, wahan pe maine ra dikha raha hai, to va bhi yahan pe ra kar lijiye aap, theek hai, to vx equal to R, yeah, you can say V, right. Here we find the radial shear at the XX. So we find the radial shear at XX. Radial shear XX पे कैसे find out करेंगे? देखिए, this is the radial shear at XX. So we taking the moment about this. So taking moment about resolve the force, sorry, resolve the force for the X. Okay. नेक्स्ट एक्स एक्स डायरेक्शन में, सो वी सी वी एक्स साइन 90 माइनस थीटा और माइनस एच एक्स साइन थीटा, यू कैन सी हियर वी एक्स दिस वन एंड एन एक्स सॉरी एच एक्स दिस वन, रिजोल्व फोर्सेस इन द एक्स एक्स डायरेक्शन में, सो वी एक्स इक्वल टू साइन साइन 90 माइनस थीटा, एंगल कितना बन रहा है हमारा 90 माइनस थीटा, और जो हॉरिजॉन्टल फोर्स है दैट विल बी मेक एंगल विद थीटा, दैट इज द माइनस एच एक्स साइन थीटा, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में ये आप देखोगे कि ये आपका अपवर्ड जाएगा, यदि हम इसको रिजोल्व करेंगे इस डायरेक्शन में, तो क्या आएगा एच एक्स साइन थीटा, और ये आपका क्या रहेगा वी एक्स साइन वी एक्स साइन 90 माइनस थीटा, ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, तो ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, तो हियर वी फाइंड द शियर फोर्स रेडियल शियर एंड दैट इज द एक्स एक्स दैट इज वी एक्स माइनस एच एक्स साइन थीटा,
नॉर्मल थ्रस्ट फाइंड आउट करेंगे दैट एक्स एक्स डायरेक्शन में, सो दैट इज द एन एक्स, सो दैट इज द वी एक्स कोस थीटा, भाई वी एक्स कोस थीटा लेंगे, दिस वन इज द वी एक्स, तो ये रिजोल्व विद दिस डायरेक्शन दैट इज द वी एक्स कोस थीटा, और हियर वी दिस इज द जो भी है अपना जो हॉरिजॉन्टल फोर्स है एच एक्स, उसको रिजोल्व करेंगे एच एक्स साइन थीटा में, राइट। तो यहाँ से हमने नॉर्मल थ्रस्ट निकाला दैट इज द वी एक्स साइन थीटा प्लस एच एक्स कोस थीटा, राइट। तो ये जो 90 माइनस थीटा तो अब किस में चेंज हो जाएगा, साइन थीटा में प्लस एच एक्स कोस थीटा। तो यहाँ से एन एक्स निकला दैट इज इक्वल टू द वी एक्स साइन थीटा प्लस एच एक्स कोस थीटा। Here with the bending moment at section xx, so if we taking the bending moment at section xx, so taking moment ra into x, here ra into x, and this one is h into y, and right, h into y, r into x, and other force is the uniform distributed load, that is the wx square by 2. So yahan se bending moment nikala xx pe, और ये हमारे नॉर्मल थ्रस्ट निकाल दिया मैंने, जो नॉर्मल थ्रस्ट एक्स फोर्स लग रहा होता है आर्च में, बीम के केस में नहीं निकालते थे, ये हमारा रेडियल शियर है, ये कैन से शियर फोर्स, ठीक है। तो ये स्टूडेंट्स मैंने एक छोटा सा एनालिसिस बताया 3 इंच आर्च के केस में, 3 इंच आर्च के क्वेश्चन लगाएंगे नेक्स्ट उसमें लेक्चर में हम। तो इससे पहले आप जो भी इसके बेसिक पॉइंट्स है आर्च के वो देख लीजिए एक बार, मैं एक बार फिर से इम्पोर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ इस आर्च की, इस स्लाइड की, ठीक है। तो सबसे पहले आर्च जो आपको बताने है, कर्व स्ट्रक्चर होता है दैट विल बी स्पैनिंग ओपनिंग मेंबर स्पैनिंग एंड ओपनिंग एंड सर्विंग एज सपोर्ट द एंड, यू कैन सी हियर 3 इंच 2 इंच और फिक्स आर्च, 3 इंच आपका डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर है, 2 इंच 3 इंच आर आपका इनडिटर्मिनेट है और स्टेबल है। यदि इन तीनों में कंपेरिजन करेंगे तो 2 इंच आर्च और 3 इंच आर्च, 2 इंच आर्च और फिक्स आर्च आपके मोर स्टेबल है एज कम्पेयर टू 3 इंच आर्च, और आपके इकोनॉमिकल भी है, 2 इंच और 3 इंच में कंपेयर करोगे तो 3 इंच ज्यादा स्टेबल है, राइट। बट डिफिकल्टी यदि एनालिसिस देखेंगे तो हमारा जो 3 इंच जो 3 इंच आर्च है वो आपका इजिली एनालिसिस कर पाएंगे, बट 2 इंच आर्च और 3 इंच आर्च को एनालिसिस करने में डिफिकल्टी फेस करते हैं, राइट, क्योंकि इनडिटर्मिनेट है, इसमें कोई भी हमें एज पर द इनडिटर्मिनेंसी कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन बनानी पड़ती है, और उनका यूज करके ही हम इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर को एनालिसिस कर पाएंगे, राइट। तो कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन जो बनाते हैं वो हमारे वेरियस मेथड है, या तो हम स्ट्रेन एनर्जी मेथड से कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन बना लेते हैं, हमें यदि 1 डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेंसी स्ट्रक्चर को एनालिसिस करना है तो हम कॉम्पेटिबिलिटी इक्वेशन थ्रू द स्ट्रेन एनर्जी भी बना सकते हैं, राइट, और कोलम एनर्जी मेथड्स हैं तो उनसे भी बना सकते हैं, राइट। तो ये आपके डिफरेंट टाइप ऑफ मेथड है टू एनालिसिस ऑफ इंटरनेट स्ट्रक्चर्स। हियर वी कंपैरिजन बिटवीन द बीम एंड द आर्च, सो इफ वी यूजिंग द लॉन्ग स्पैन स्ट्रक्चर द आर्च इज मोर इकोनॉमिकल एज कंपेयर टू द बीम, एंड फॉर द लेस स्पैन द बीम इज मोर इकोनॉमिकल, राइट। सो इफ यू सी इन द वैली एरियाज हियर वी यूजिंग द आर्च टाइप ब्रिज बिकॉज दैट इज अ लार्ज स्पैन स्ट्रक्चर, सो दैट इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, सॉरी दैट इज ऑल्सो इज ए इकोनॉमिकल, राइट, फॉर लार्ज स्पैन। हियर वी एनालिसिस 3 इंच आर्च, इन ए आर्च इज देयर थ्री इंटरनल रिएक्शन आर डेवलप दैट इज द बेंडिंग मोमेंट इन और रेडियल शियर, ये शियर फोर्स कह सकते हो नॉर्मल, ठीक है, नॉर्मल थ्रस्ट एक्सियल कंप्रेसिव फोर्स दैट इज द एक्सियल कंप्रेसिव फोर्स। तो आपने बीम में देखा होगा हम कोई नॉर्मल थ्रस्ट को एनालिसिस नहीं करते थे, ठीक है, बीम के केस में, बट आप आर्च के केस में हमें नॉर्मल थ्रस्ट का एनालिसिस करना होगा। तो इसमें हमें रेडियल शियर निकालने के लिए और जो नॉर्मल थ्रस्ट निकालने के लिए हमें क्रॉस सेक्शन कट किया, ठीक है, और जो भी एक्टिंग फोर्स है उस पर एक्ट कर रहे हैं, ये वर्टिकल फोर्स है, यदि हम ये सेक्शन कट करेंगे तो एक वर्टिकल फोर्स एक्ट कर रहा होगा दैट इज अ वी एक्स हॉरिजॉन्टल फोर्स एंड नॉर्मल थ्रस्ट एंड रेडियल शियर, राइट। तो इन जो रेडियल शियर निकालना है तो ऑल फोर्स रिजोल्विंग इन द रेडियल शियर डायरेक्शन एंड
we find the normal thrust, we resolve the all force to the normal thrust direction, right? So taking summation of all forces in the normal thrust direction and summation of all forces towards the shear force direction, right? तो यहाँ से हमारा नॉर्मल थ्रस्ट और शियर फोर्स निकल जाएगा, रेडियल शियर निकल जाएगा। उसके बाद बेंडिंग मोमेंट निकालना है, तो बेंडिंग मोमेंट सेम वही कॉन्सेप्ट है एज पर बीम। हम क्या करेंगे, जो भी जिस सेक्शन के अबाउट निकालना है तो ऑल फोर्सेस का मोमेंट उस सेक्शन के अबाउट ले लेंगे। वही फॉर्मूला है, लोड इन टू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो यहाँ पे लोड क्या है, फोर्स क्या है, आर ए, आर ए इन टू एक्स, एच ए इन टू या आपका एच ए इन टू वाई, क्योंकि होगिंग लाएगा, होगिंग पोजिशन लेगा, तो दैट इज माइनस एच एच ए इंटू वाई। और नेक्स्ट फोर्स क्या है हमारा, डब्ल्यू, जो कि यूडीएल है, तो दैट इज द डब्ल्यू इंटू एक्स इंटू एक्स बाई टू, राइट? तो ये आपका मोमेंट आ गया सेक्शन एक्स एक्स पे। तो स्टूडेंट्स, ये आपका आज का लेक्चर था, ठीक है? इसको आप एक बार अपनी जो भी मैंने इम्पोर्टेंट पॉइंट्स बताए उसमें नोटबुक में नोट कर लीजिए इसको, ठीक है? यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझसे कॉन्टेक्ट कर लीजिए एट ए टाइम, ठीक है? किसी भी टाइम आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। So take care, students. Bye. Thank you.